कॉल्डिश बोल के शुरू करें पुलिस सर एक आयोगा वर्धित संजय राउत डिफेमेशन मानहानिता खटल आज उद्धव ठाकरे जवर से सहकारी उद्धव ठाकरे सेने से उद्धट नेते संजय राउत

जी ज्या पद्धतीनी संजय राऊत ने राज्य कमिटीचे ज्येष्ठ सदस्य एक शिक्षक प्राध्यापिका त्यांचा त्यांना बदनाम करना संबंधित दे मीडिया मध्ये वक्तव्य करत बसले

खर म्हणजे पोलीस स्टेशनला तक्रार केली होती पण उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री तत्कालीन त्यांच्या दबावामुळे पोलिसांनी काही केलं नाही म्हणून लागलं दखल घेतली आणि आज अठ्ठावीस महिन्यानंतर सोमय्या परिवाराला न्याय मिळाला माझे वकील मित्र एडवोकेट लक्ष्मण केनाल एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता लक्ष्मण कलाल एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता अनि दिव्या केनाल या तिगने 28 महीने या प्रकरणात न्यायालय आर्गुमेंट के लिए होती मैं दत्तम ही कोटा उपस्थित रहा हिंदी में भी बोल देता हूँ फिर आगे जाके निकटतम सहयोगी राज्यसभा के इतने सीनियर मेंबर उन्होंने सोमैया परिवार प्रोफेसर डॉक्टर मेधाकिरीट सोमैया उनके खिलाफ सौ करोड़ के भ्रष्टाचार करके जो अभियान चलाया था उसके विरुद्ध में हमने तत्कालीन मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे तत्कालीन पुलिस कमिश्नर से शिकायत की थी उन्होंने कुछ न किया इसलिए 18 मई 2022 को मेधा तोमिया ने ऑफिशियल लीगल कंप्लेंट फाइल की 28 मई ने सुनवाई चली आज मैजिस्ट्रेट मजगा कोर्ट के आरती कुलकर्णी इन्होंने संजय राउत को गिल्टी कन्विक किया है पंद्रह दिन की सजा इंप्रिजनमेंट सुनाई गई है पुलिस ने तुरंत संजय राउत को कब्जे में लिया है उच्च न्यायालय में अपील फाइल करने का निर्णय की लिया तो उसको जामीन दिया जाएगा साथ में पच्चीस हजार का जुर्माना भी भरने का आदेश दिया गया है वो पच्चीस हजार रूपये शिकायत करता मेधा को दिए जाएंगे ये केस में हमारे संजय राउत ने प्रोफेसर डॉक्टर मेधा तोमैया नील तुम्हें या कृत तुम्हें या के मेरी माँ के विरुद्ध में इतने दिनों तक चोट एक कैंपेन चलाया था आज भगवान के रूप में नया दिन ने उसको सबक सिखाया सजा दी इसमें मेरे साथ एडवोकेट लक्ष्मण कनाल एडवोकेट विवेकानंद गुप्ता और एडवोकेट दिव्या लक्ष्मण कनाल वे 28 महीने वो भी इसमें थे प्रोफेसर डॉक्टर मेधा कुमैया भी न्यायालय में हियरिंग अटेंड करती थी मैं लक्ष्मण कनाल को और विवेकानंद गुप्ता को जो आज जो कोर्ट में हुआ उसके बारे में थोड़ा ब्रीफ करने चाहूंगा तो वो जो कोर्ट में वो जो सेक्शन हुए तुम बोलो या लक्ष्मण वो कोर्ट लेते होंगे आज की जो जजमेंट है वो काफी वेलकम जजमेंट है जो जूरिसडिक सिस्टम है हमारा देश का वो क्लियर बता रहा है जस्टिस नहीं तेरे बट जस्टिस करार बिठाएं आज उसी प्रक्रिया को हम सैल्यूट करते हैं और ये चीज एकदम ओवर के सामने आए एवरीवन इज इक्वल बिफोर लॉ और किसी भी पद पे आप हैं तो आप किसी न्यायपालिका का या किसी भी सेक्शन का या किसी भी प्रोविजन का उल्लंघन नहीं कर सकते ये बात एकदम स्पष्ट हो गई है और हम आवाज़ मानते हैं कोर्ट को जिस तरह से कोर्ट की प्रक्रिया अट्ठाईस महीने चली और जिस तरह से हेयरिंग हुई और जिस तरह से कानून प्रक्रिया का प्रोसेस होते हुए जो डिसीजन आया उसको हम आभार मानते हैं सैल्यूट करते हैं और इसी चीज़ों को देखते हुए आज का जो तो जजमेंट है वो एब्सोल्यूट वेलकम जजमेंट है क्योंकि कोई भी बंदा किसी भी तरह से किसी की भी रिपेमेंट नहीं कर सकता किसी की आलोचना नहीं कर सकता और वो अगर हैबिचुअल है तो उसको न्याय अपना रास्ता दिखाएगी इसी बात पे मैं आभार मानता हूँ मैं पर आज, आज कोर्ट में जजमेंट का दिन था अराउंड इलेवन फोर्टी फाइव को जो एक्यूज संजय राव थे वो कोर्ट में आए तब कोर्ट ने जजमेंट डिलीवर करना शुरू किया और कोर्ट ने ये कहा कि पूरे एविडेंस जो टेबल पर रखे गए जो एविडेंस रिकॉर्ड पर आए हैं उस बेसिस पर संजय राउत इज गिल्टी और इसीलिए उन्होंने उनके वकील से कहा कि अब उनको कन्विक्शन कितनी देनी चाहिए इस पर आप आर्गुमेंट कीजिए उन्होंने आर्गुमेंट किया कि पहला कन्विक्शन है इसीलिए उनको फाइन पर छोड़ा जाए लेकिन हमने उस आर्ग्यूमेंट को अपोज किया और हमने ये कहा कि संजय राउत इज एन हैबिचुअल ऑफेंडर और उनको एक आदत है खास करके महिलाओं को लेकर बदनामी करने की और महिलाओं को लेकर बदनामी करने की यह आदत कोई उनकी पहली आदत नहीं है आज ये जो उन्होंने महिला डॉक्टर मेहरा किरेट सुमैया एक महिला है एक प्रोफेसर है दुनिया भर के एक रिनाउंड इंस्टीट्यूशन में वो लेक्चर देती हैं उनके ऊपर उन्होंने बदनामी का आरोप किया बेबुनियाद आरोप किया वो आज हमने सिद्ध कर दिया और इसीलिए सेक्शन 500 इंडियन पिनल कोड के अंतर्गत में जो मैक्सिमम दो साल की सजा है वो सजा देनी चाहिए कोर्ट ने दोनों की आर्गुमेंट सुनने के बाद इस निष्कर्ष पर पहुंची कि संजय राउत एक राज्यसभा के मेंबर है और राज्यसभा के मेंबर होने के नाते उन्होंने उनकी पद की गरिमा रखनी चाहिए थी द अपर हाउस के गरिमा रखनी चाहिए थी जो उन्होंने रखा नहीं है और इसीलिए सभी जो एविडेंस है उसके बुनियाद पर हम संजय राउत को पंद्रह दिन की शिक्षा सुनाते हैं और पच्चीस हजार रुपया फाइन भरेंगे फाइन अपील पीरियड खत्म होने के बाद वो कंप्लेनेंट डॉक्टर मेधा किरिट सुमैया को देंगे इस प्रकार से उनको शिक्षा सुनाई गई और शिक्षा होने के बाद में जैसे किरीट जी ने बताया संजय राउत एक्यूज को पुलिस ने कस्टडी में लिया है शायद उन्होंने अभी बेल एप्लीकेशन किया होगा या जो भी ऑर्डर पास की होगी डेड विल बी बिटवीन द कोर्ट एंड द एक्यूज तो जो भी है लेकिन अभी संजय राउत कस्टडी में थे और इस प्रकार से आज संजय राउत के विरुद्ध शिक्षा हुई है और जैसे मेरे कलीग ने भी कहा कि एक बात फिर सिद्ध होती है कि इंडियन डेमोक्रेसी और इंडियन जुडिशरी बहुत रोबस्ट है जो गुनाह करेगा वो आज नहीं तो कल शिक्षा जरूर पाएगा थैंक दिवस आज सा दिवस आजचा दिवस माझ्यासाठी एक वेगळीच पहाट घेऊन उगवलेला आहे असं मला वाटतं मला अशा प्रकारच्या कार्यक्रमांची सवय नाहीये त्यामुळे काही चूक झाली तर माफी असावी मला आ, अतिशय आनंद होतोय आणि समाधान वाटतय की न्यायालयाने माझी बाजू ऐकून घेतली आणि मला योग्य तो न्याय दिला माझा न्याय व्यवस्थेवरती विश्वास आहे आणि तो यामुळे दृढही झालेला आहे आजही भारतीय न्याय व्यवस्था ही रामशास्त्री प्रभुणेंची परंपरा निस्पृहतेची पाळते आहे ते पाहून खूप बरं वाटलं आणि दुसरं मला तुम्हाला सांगावं असं की समाजामध्ये बेताल वक्तव्य जर का करणार असेल तर एक शिक्षिका म्हणून एक समाजसेवक म्हणून किंवा सेविका म्हणून आम्ही सहन करणार नाही आणि दाखवण्याचा किंवा ठेवण्याचा प्रयत्न केला एक आई म्हणून माझ्या मुलावरती माझ्या कुटुंबावरती माझ्या संस्थेवरती जी मी माझ्या मुलाप्रमाणे वाढवलेली आहे त्या संस्थेवरती जर का कोणी डाग लावण्याचा प्रयत्न करत असेल तर मी त्याला सामोरे जाईन हे निश्चित मला तर खरंच खूप अभिमान वाटतो आणि मला आभार धन्यवाद आहेत माझ्या बरोबर काम करणाऱ्या दिव्या कनन कननसा आणि ॲडव्होकेट गुप्ता यांचे विवेकानंद गुप्ता यांचे आणि सगळ्या समाजाचे माझ्या मित्रमंडळींचे की ज्यांच्यामुळे या कठीण काळामध्ये सुद्धा मी धैर्याने उभी राहू शकले सामना करू शकले आणि आज मला जो न्याय मिळालेला आहे तो मीडियाने सुद्धा अतिशय चांगल्या रीतीने माझी पाठिसापेन केली त्याबद्दल तुम्हाला सगळ्यांचे खूप आभार मानते एकच मिनट मी जरा केस आपल्याला सांगतो मग यू के आस्क क्वेश्चन संजय जाऊद यांनी फेब्रुवारी दोन हजार बावीस पासून उद्धव ठाकरे परत मातोश्रीवर गेले आहेत जुलाई दोनों दर बावीस परंतु कृत तोमियावर कृत पत्नी मेधा तोमैयावर नील तोमैयावर तोमियावर आई गुणवंती तोमैया सत्तावीस आरोप के लिये सत्ता होते सत्तावीस जैसने एकाचित त्यैना अधिक उत्तरार के लिये नहीं एक पन डॉक्यूमेंट दिलाना है सब बकवास होते मनुष्य आमी नहीं, नहीं गिरता कि एक कुटर तरी प्रकरण झूठ आमी न्यायालय दावा युवक प्रतिष्ठान चान है कोनी ऐसी मुझे अटल बिहारी वाजपेई नहीं जाता उद्घाटन के लोगों केंद्र तरकारताएं का साउथाले प्रकल्प ताकि युवक प्रतिष्ठान चान सरकार चौवीस साल से ना के मार्गदर्शन कराए

म्हणजे भारतीय न्याय व्यवस्था संबंधी बोलतात त्या आर्थिक कुलकर्णी नरेंद्र मोदीचा प्रभावात येऊन किंवा हे विधानसभा निवडणूक लक्षात ठेवून न्यायालयाने असा निर्णय दिला आहे संजय राऊत मध्ये हिंमत असेल त्यांनी उद्या जाऊन सुप्रीम कोर्टात चीफ जस्टिस चंद्रचूडच्याकडे अपील फाईल करावी हिंमत असेल त्याने अपीलमध्ये हे सगळं लिहावं म्हणूनच मी जांगितलं हिंमत असेल ते लेखी स्वरूपात त्यांनी चंद्रचूडला लिहा आणि मी तुम्हाला गॅरंटी देतोय अपील मध्ये यातला एक पण शब्द नसेल गेले चार वर्ष हेच संजय राऊत नाटक करतात मीडिया समोर एक बाईक देतात माझा सत्तावीस आरोप केले ना हे शंभर कोटी तर केले ना एक कागद नाही दिले त्यांनी एक तक्रार नाही केली न्यायालयात थोडा मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरेलाही त्यांनी तक्रार नव्हती केली म्हणून संजय राऊतची नौटंकी आता तेथे पोलीस कस्टडीत आहे मी त्याला चॅलेंज करतो उद्धव ठाकरे आणि संजय तुम्ही न्यायाधीश आरती कुलकर्णीवर आरोप करतायत त्यांनी विधानसभा निवडणूक समोर ठेवून हा निर्णय दिला मोदीजीचा मुद्दा आणून त्यांनी दिला त्याच्यामध्ये हिंमत असेल उद्धव ठाकरे आणि संजय राऊत त्यांनी सुप्रीम कोर्टात जावं हे सगळं लिहावं आता मेदाचा पहिला विचार मला याच्याबद्दल एक म्हणायचं होतं की एक मिनिट एक मिनिट मला असं वाटतं की तुम्ही म्हटलं हो ते खर आहे हा न्यायालयातचाच अपमान आहे आणि मला तर एक गोष्ट नक्कीच वाटते की माझ्या केस बद्दल त्यांनी मोदीजीं बरोबर त्याची तुलना करावी मला तरी वाटत की हे बेतालपणा त्यांनी आता सोडायला पाहिजे

नहीं नहीं, नहीं।, नहीं, नहीं।, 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 नहीं अभी यही तक है अभी जो ये जो संजय राउत ने अभी किसी पत्रकार हुआ. ने कहा कि उन्होंने बाइट देते समय प्रतिक्रिया देते समय ऐसा कहा है कि ये विधानसभा का चुनाव नरेंद्र मोदी जी भारतीय जनता पार्टी ये सब ध्यान में रखकर मैजिस्ट्रेट आरती कुलकर्णी ने यह निर्णय जजमेंट दिया है तो यानी इसका जवाब किरीट तुम्हें तो कैसे देगा पत्रकारों ने यह जवाब न्यायाधीश को पूछना पड़ेगा लेकिन मैं उद्धव ठाकरे और संजय राउत के बारे में इतना जरूर कह सकता हूं मीडिया के सामने ये बोलते हैं अगर संजय राउत और उद्धव ठाकरे में हिम्मत हो तो यह बात वो कल सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करे और चंद्रचूड़ जी के सामने ये सब लिखे या वो सब बोले मैं चैलेंज करता हूँ सब मीडिया में टंडबाजी करने के संजय राउत के स्टेटमेंट होते एक भी वाक्य इसमें से बोलने की हिम्मत नहीं है आज न्यायालय ने हमारे वकील विवेकानंद गुप्ता एडवोकेट लक्ष्मण खनाल को पूछा कि ये जो आप बोल रहे हो फिर वो किसी ने के ऊपर आरोप करते तो इसमें पहले कभी सजा हुई है क्या तो 2016 में इसी प्रकार से मेधा के ऊपर कोई दूसरी कोई कंपनी थी तो उसका एक सारे प्रोजेक्ट वो उसका नाम मेधा था तो इसके नाम पर खपा के तब हम उच्च न्यायालय में गए थे बे उच्च न्यायालय ने कहा था कि संजय राउत आपके बाद तुम परिवार के सामने एक भी प्रकार का अपशब्द या रूप नहीं लगा सकता। लेकिन वो तो क्या है ना क्या बोलते हैं ना वो टेढी थे, ही। इतने फिर हमने परिवार ने निर्णय लिया 2022 में अब तो क्रिमिनल केस फाइल करे, वो सिविल केस था और अब सबक सिखाया अब मुझे जो मैं संजय राउत को चैलेंज करता हूँ कल जाके आरोप करे करे वो हमारे परिवार के किसी भी सदस्य में हिम्मत है तो करके दिखाए

नहीं है नोट सिंगल कारवाई है